જે આપણા ચરણમાં કોટી કોટી દંડવત પ્રણામ આપવાનું પૂજ્ય ગોસ્વામી 108 મનોજકુમારજી મહારાજ મોટા મંદિર મુંબઈ ખાતે બિરાજો છો. આપસી વૈષ્ણવમાં પુષ્ટિ માર્ગના ચેતના જગડામાં અનેક પ્રવૃત્તિઓને સંકળાયેલા છો. આપસી દર શનિવારે કોમ્પસ લાઇનમાં કોલ દ્વારા પણ પુષ્ટિ માર્ગના ગ્રંથોનું પરિચય પણ વૈષ્ણવને કરાવો છો. અને બધે આ 2 મહિનાથી તો કયા કયા વૈષ્ણવોને ત્યાં કઈ કઈ જગ્યાએ બધાને પોષણ આપણા નીકળી ગયા હતા એ તો જાણીને ખૂબ આનંદ થયો. અમને ને પણ બીજાને તો આપશ્રી કરીને બહુ જ આનંદ થયો. અને આવી રીતના બસ અમને પણ વચરામતનો કૃતાર્થ કરો. શિવલ્લભાધી સખી છે અને અમારા કીર્તનના ક્લાસ પણ ચાલુ કરી દે છે. જે શ્રી હવે આપ બિરાજ્યા છો બધા બહુ ના ફોન આયા કરે છે. યુનો વોઇસ વોઇસ નથી આવતો આપનો. જજે મ્યુટ કરો બસ. હા જજે ક્લિયર છે ને? હા જજે. આ બહુજીના દર્શન એકવાર તો અમને કરાવો. હા કરાવો ને, કરાવીશ ચોક્કસ. મીન્સ મિતાલી ચોક્કસ કરાવીશ. હા હા મંગળાચરણ કરીએ આપણે. ચિંતા સંતાન હંતારો યત્પાદાંબુજેનવ પ્રિયાનાં તન્નિજાચાર્યાં પ્રણમામિ મુહુર્મુહુ. યદનુગ્રહતો જંતુઃ સર્વદુઃખાતિગો ભવે. તમહં સર્વદા વંદે શ્રીમદ્વલ્લભનંદનમ્. અજ્ઞાનતિમિરાંધસ્ય જ્ઞાનાંજનશલાકયા ચક્ષુરુન્મીલિતં યેન તસ્મૈ શ્રીગુરવે નમઃ. નમામિ હૃદયે શેષે લીલાક્ષીરાભિષાયિનં લક્ષ્મીસહસ્રલીલાભિઃ સેવ્યમાનં કલાનિધિં. ચતુર્ભિશ્ચ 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 ત્રિભિસ્તથા ષડ્ભિર્વિરાજતે યોસૌ પંચધા હૃદયે મમ. આચાર્ય વાસવ પ્રણમામિ ભાષ્ય નિબંધ સુબોધની ઇતરાશ્રયાસ્તા મત્પાન સાગત્ય કૃપાપૃતાસ્તા મદીય વાચાં વિતયેન ચલં કૃતિમ. ઉપસ્થિત બધા જ વિશ્વનો હાર્દિક સ્વાગત કરું છું આજના સત્રમાં. અને આજે વર્ષથી ઉપર થઈ ગયો છે આપણો નામ રત્નાકર સ્તોત્ર, અને પ્રભુ કૃપાથી ક્યારે સંપૂર્ણ થશે ખબર નથી. પણ કોઈને આનંદ આવતો હોય કે નહીં પણ મને ખૂબ જ આનંદ આવે છે. કારણ કે આ પ્રકારની સંગતિ હું પહેલી જ વખત કરી રહ્યો છું. શ્રી સુસાઈજીના 108 નામોની શ્રી ભાગવતની લીલાઓ સાથે સંગતિ પહેલી જ વાર કરી રહ્યો છું એટલે મને તો ઘણો જ આનંદ આવે છે. અને સાથે સાથ એ અપેક્ષા એ બધા વિષ્ણુ પાસે રાખું છું કે ફરીથી હું વારંવાર પોતાની ક્લાસમાં રિપીટ કરતો જ હોઉં છું કે આ ક્લાસ નથી, અરે આ પ્રવચન નથી, આ ક્લાસ છે. એટલે આપણો વર્ગ છે અધ્યયનનો. જેને કાંઈ પણ સમજમાં ન આવતું હોય ચોક્કસ મને પૂછી શકે છે, ક્લાસમાં પણ પૂછી શકે છે, રેઝ હેન્ડ કરીને પૂછી શકે છે, એમાં કાંઈ વાંધો નથી. કારણ કે શીખવાની અને અધ્યયન કરવાની આ જ પદ્ધતિ છે. તો બધા જ આ વાતને ધ્યાનમાં રાખજો. તો બેટર સ્વિચ ઓવર ટુ બિગભાષા નાઉ. હવે આજ આજ કો જો વિષય હૈ અપનો વૈષ્ણવ વો હૈ, અપનને પિછલી બાર યે નામ દેખ્યો તો કૃષ્ણ વૈષ્ણવ સમુદ્ભાવા હૈ ઓર વો વિષ્ણુજી કો 34વો નામ 34th નામ હૈ તો. ઓર વામે આપણને જ્ઞાન લીલા દેખી હતી કે જ્ઞાન લીલા કેસે હૈ વામે. કારણ કે સ્તુતિ અક્રૂરજી કે દ્વારા જબ શ્રી કૃષ્ણની સ્તુતિ કરી જા રહી હૈ તો અક્રૂરજી જબ સ્તુતિ કર રહે હૈ તો જ્ઞાન કે અભાવમે સ્તુતિ કેસે કર પાએંગે. યાલી મહાપુરજી આ અધ્યાય કો જ્ઞાન સુ કોરિલેટ કર રહે હૈ. ઓર
मुझको लगे ज़्यादातर तो पुराने लोग ही जुड़े हैं तो इनको समझाने की आवश्यकता नहीं है, तो आपके बाद समझ ही जाओगे। जैसे महापुरुष जी की पॉलिसी रही है कि कोई भी 7 अध्याय महापुरुष जी को मिले हैं, राजस के या राजस प्रमाण प्रमेय साधन फल या तामस प्रमाण प्रमेय साधन फल या सात्विक प्रमेय साधन फल, महापुरुष जी की पॉलिसी रही है 7 अध्याय मिले हैं तो आपको ठाकुर जी के षड्गुण से कंपेयर करना और 1 अध्याय धर्मी को, ऐसे 7 अध्याय हो रहा है। तो अपन ने राजस प्रमाण के अंतर्गत राजस प्रमाण के जो है अपन 5वें अध्याय तक अपन पहुंचे थे, ऐश्वर्य वीर यश श्री ज्ञान। तो हमें ज्ञान वाले अध्याय में अध्याय आयो थो कि अतुल जी के द्वारा श्री कृष्ण की स्तुति, और यह अध्याय को अपन ने कृष्ण वर्ष समुद्धव नाम से जोड़ो थो। और वो पिछली क्लास में आशा करूँ कि आप लोगों को अच्छी तरह से ये बात समझ में आई होगी। आज आज अपन भक्त चिंतामणि नाम देख रहे हैं। भक्त चिंतामणि नाम सबसे पहले ठीक है, अपन देखें कि श्री देवकी नंदन जी की आज्ञा कर रहे हैं, पहले देवकी नंदन जी की शरण जाएं अपन। तो देवकी नंदन जी की टीका में देवकी नंदन जी आज्ञा कर रहे हैं, जैसे कृष्ण वर्त्म समुद्भव नाम जब पूरो भयो वाक्य समापन, कि ये बात रघुनाथ जी ने अपने को बताई थी कि कृष्ण रूपी फल रूप मार्ग, कृष्ण रूपी फल रूप मार्ग प्रकट भयो है और वाकु प्राप्त करने को जो मार्ग है जिनके द्वारा प्रकट भयो है, ऐसे श्री गोसाई जी ने ऐसे नाम बताया। तो रघुनाथ जी ने कृष्ण वर्त्म समुद्भव, तो रघुनाथ जी यो कहना चाह रहे हैं, ऐसे देवी नंद जी ने आज्ञा करी थी। और वाक्य बाद एक शंका उठाते हुए ये बात आ रही है कि ननु एतत् प्रवर्तित पुष्टि मार्ग प्रवृत्तानां प्रभु विषयक मनोरथ बाहुल्यात्। ये तो मार्ग प्रकट भयो है पुष्टि भक्ति मार्ग, वो जो पुष्टि भक्ति मार्ग प्रकट भयो है और वह पुष्टि मार्ग में जो प्रवृत्त भय हैं, जो अंगीकार भय हैं, जिनको ब्रह्म संबंध भयो है, एतत् प्रवर्तित पुष्टि मार्ग प्रवृत्तानां, पुष्टि मार्ग में जो प्रवृत्त भय हैं, जो अंगीकार भय हैं, जिनको ब्रह्म संबंध भयो है, उनको प्रभु विषयक मनोरथ बाहुल्या, उनको प्रभु विषयक जो भी मनोरथ हैं वो तो बहुत सारे प्रकार से होंगे, बहुत सारे प्रकार के प्रभु विषयक मनोरथ हो सकते होंगे, जितने जैसे वैष्णव वैसे मनोरथ, ख्याल आया ना। आज अपने मनोरथ दूसरे प्रकार के हुए हैं, आज अपने वैसे मनोरथ नहीं हुए जैसे मनोरथ है की अपेक्षा देवकी नंदन जी बता रहे हैं। और मनोरथ की बात चलिए तो आज तो विभिन्न विभिन्न प्रकार के मनोरथ आज हो रहे हैं, ऐसे मनोरथ की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। देवकी नंदन जी जहाँ मनोरथ की बात कर रहे हैं वो मनोरथ जो है वो अलौकिक मनोरथ की बात है, कि अपनों यदि कोई अलौकिक मनोरथ है प्रभु विषयक, ऐसे बहुत सारे मनोरथ वैष्णवन के होंगे प्रभु विषयक, वो प्रभु विषयक मनोरथ की पूर्ति कैसे हुई, ख्याल में आया ना। मनोरथ ऐसे होने चाहिए जो एक पुष्टि मार्गीय भक्त को सुहावे, ऐसे मनोरथ होने चाहिए जो पुष्टि मार्गीय भक्त को सूट होते होंगे, ऐसे मनोरथ होने चाहिए। जैसे अधिक मास में अपन बहुत सारे ठाकुर जी के मनोरथ करे ही हैं, वामे ठाकुर जी को अपन पूतना मारण को मनोरथ करें, मैंने बहुत सारी जगह सुनी है। एक बात समझो, पूछना मनोरथ मारण को मनोरथ मनोरथ ही नहीं है वास्तव में, क्योंकि अपन अपने ठाकुर जी के लिए चाह रहे हैं कि कोई पूछना आवे और अपने ठाकुर को ले जाए। जैसे नाग दमन को मनोरथ कितने लोग कर रहे हैं कि नाग दमन को मनोरथ क्यों ठाकुर जी, अरे नाग दमन को मनोरथ तुम कर रहे हो
तो ठाकुर जी को परिश्रम दे रहे हो, ठाकुर जी को ये कहवाना चाह रहे हो कि भाई आप नाग को नाथ हो। तो जो जिन मनोरथन को प्रभु को परिश्रम हो रहे है, ऐसे मनोरथ करने की अपने यहाँ मनाही है। क्योंकि प्रभु सुख को मार्ग है, स्व सुख मैंने सेव्य को सुख मिले वको नाम सेवा है। और यदि सेव्य को तुम्हारे सुख नहीं मिल रहा है वको सेवा थोड़ी कहेंगे, तुमको सुख मिलते हो वो सेवा नहीं है। माइंड इट, सेव्य को सुख मिलना चाहिए। भाई तुम्हारा सेव्य काय में सुख पा रहे है, राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। अपनी तो यूं भी वाह वाह है और यूं भी वाह वाह है, ये बात समझ जाए काय में है ना। तो मनोरथ ऐसा होना चाहिए कि जासु प्रभु को सुख होए, ठाकुर जी को आनंद आवे। तो एक बात समझो, प्रेम जो है ना वैष्णव, वो त्याग को दूसरा नाम है। जहाँ स्वसुख की भावना है वहाँ प्रेम नहीं है, और जहाँ सत्सुख की भावना है वहाँ प्रेम है। आज अपन सारे पुष्टि मार्ग के वैष्णव जा प्रकार के मनोरथ से जूझ रहे हैं ना, जा प्रकार के मनोरथ आज अपने मन में है ना, वो इतने विकृत मनोरथ हैं वैष्णव। जैसे हर वैष्णव को दर्शन को मनोरथ है कि भाई हम तरह तरह के दर्शन करें, कोई को सेवा को मनोरथ करेंगे। मैं अक्सर अपने प्रवचन में अपनी क्लास में यह बात को दोहराता रहा हूँ कि अपना ये जो मार्ग है वैष्णव, वो सेवा को मार्ग है, दर्शन को मार्ग नहीं है। हर वैष्णव को अपने घर में सेवा पधरानी चाहिए, और वो भी सेवा कि महाप्रभु जी ने जा प्रकार से अपने को बचाई है, समझाई है, वह प्रकार की सेवा अपने अधिराजनी चाहिए। वह में अपरस सेकेंडरी इश्यू है, ये बात अपने प्रवचन में मैं बहुत बार विस्तार से बताई है, लेकिन आज रिपीट नहीं करूँगा वह बात को, क्योंकि विषय अपने से दूसरी तरफ चला जाएगा। लेकिन जिनको जिज्ञासा हो या पिछले प्रवचन आप लोग सुन सको हो, लेकिन ये बात अपने यहाँ खूब विस्तार से बताई गई है कि प्रभु विषयक मनोरथ कैसे होना चाहिए। अपने मनोरथ को प्रभु को सुख पहुंचना चाहिए। जैसे आप जल कमल को मनोरथ कर रहे हो उष्ण काल में, जैसे उष्ण काल को मान लो उष्ण काल में अधिक मास आ गया और आप देव दिवाली को मनोरथ कर रहे हो, ये आपको प्रभु को सुख थोड़ी हो रहेगा। खैर वह प्रकार के मनोरथ की बात यहाँ पर गर्गुनाथ जी नहीं कहते हैं। रघुनाथ जी यहाँ पे देवकी नंदन जी अपने को अलौकिक मनोरथ की बात समझा रहे हैं कि अपने सारे जो अलौकिक काम हैं, सारे जो अपने अलौकिक भाव हैं, उनकी संपूर्ति कैसे होगी जो पुष्टि मार्ग में प्रवृत्त हुए हैं। क्या गुसाई जी अपने को उन अलौकिक कामन की पूर्ति कर सके हैं? तो वहाँ श्री गुसाई जी को ये नाम आ रहा है भक्त चिंता मार्ग। भक्त चिंतामणि मैंने भक्तन के लिए आप चिंतामणि हो, भक्तन के लिए आप चिंतामणि हो। चिंतामणि को अर्थ क्या हो गया है वक्त समझाते भय देखे नंदन जी। देखो टीका में आज्ञा कर रहे हैं कि भक्ता नाम चिंतामणि ही चिंतितार्थ दाता। जा अर्थ को आपने चिंतन कियो है, जा मनोरथ को आपने चिंतन कियो है, वाकु देने वाले चिंतित अर्थ दाता इत्यर्था। भाई आपको क्या कहना चाह रहे हो? यासु हम ये कहना चाह रहे हैं, देखे नंदन जी समझा रहे हैं कि चिंतितार्थ दातृत्वेन न भक्तानाम प्रार्थना अपेक्षा। तुमने जो धार्यो है, तुमने जो सोचो है, और वाकु यदि गुसाई जी दे रहे हैं तो तुमको प्रार्थना करने की जरूरत ही नहीं। तुमने जो सोचो वासु अधिक तुमको मिल गयो। चिंतित अर्थ दातृत्वेन भक्ता नाम प्रार्थना अपेक्षा, तुमको प्रार्थना की अपेक्षा ही नहीं है। यदि कोई तुमसे प्रेम कर रहे हो ना, तो तुमको तुमने जितनो चिंतन किया होगा ना वासु ज्यादा तुमको मिल जाएगा। ये प्रेम को
प्रेम की निशानी है कि वो कोई तुमसे कितना प्रेम कर रहा है। और गोसाई जी अपने भक्तों से बहुत प्रेम कर रहे हैं, या के लिए गोसाई जी का नाम है चिंतामणि। ये तो टीका की बात है वैष्णव, मैं कुछ टीका से हटके भी कुछ मेरी बात आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा हूं। ये चिंतामणि जो है ये रत्न हो गया है। वैसे विष्णु रत्न 84 माने गए, 84 रत्न माने गए। अब मुको 84 रत्न के नाम मत पूछिए कि 84 रत्न कौन कौन से हो गए, लेकिन 9 प्रमुख रत्न हो गए हैं। 9 प्रमुख रत्न और बाकी जितने भी रत्न हो गए हैं वो उपरत्न है, मतलब मुख्य नहीं है लेकिन है रत्न सही। यानी वो 9 रत्न को नवग्रह की बात को भी समझाया गया है और नवग्रह से संबंध उन 9 रत्नों को माना गया है। जैसे माणिक्य है, माणिक है, मोती है, मूंगा है, पन्ना है, पुखराज है, हीरा है, नीलम है, गोमेद है, लहसुनिया है, ये सब देखो नवरत्न है, 9 प्रकार के रत्न है। जैसे सूर्य को माणिक्य मानो जाए, चंद्र को मोती मानो जाए, और मंगल को मूंगा मानो जाए, और बुध को पन्ना मानो जाए, बृहस्पति को पुखराज मानो जाए, और शुक्र को हीरा मानो जाए, शनि को नीलम मानो जाए, और राहु को गोमेद मानो जाए, और केतु को लहसुनिया मानो जाए, ये सब नवग्रह तो कनेक्टेड है। ये अपन पुष्टि मार्जन के दुर्भाग्य हैं कि अपन ने इन 9 रत्नों को महापुरुष गोसाई जी और उनके साथ लाल जी से कंपेयर करके अपन उनको ग्रह मान के अपनों ग्रह बंधन छुड़ाने का प्रयास कर रहे हैं। अपने यहाँ आज की नहीं बरसों से यह परंपरा है कि यदि तुमको नवग्रह यदि बंधन होते हों, तुमको यदि कोई ज्योतिषी ये बात समझाए कि तुमको कोई ना कोई ग्रह को बंधन है, तो हर ग्रह को निवारण के लिए एक बालक की माला बताई जाए अपने। ये सबसे बड़ा दुर्भाग्य विष्णु, कभी भी गोसाई जी के साथ बालक महाप्रभु जी और गोसाई जी को ग्रह मत मानो। ये तुम्हारे ग्रह नहीं है, ये तुम्हारे साक्षात आचार्य हैं जिनकी कृपा को आज अपना संप्रदाय खड़ो है, उनको ग्रह मत मानो, वो तुमको बंधन कभी नहीं होंगे। जो वैष्णव उन बालकन को ग्रह मान करके अपने दुख छुड़ाने के लिए उनको पाठ क्यों कर रहे हैं, वो लोग वैष्णव बड़ी भूल क्यों कर रहे हैं। कभी भी आचार्य बालकन को ग्रह नहीं मानना चाहिए। अगर आप लोग ये बात करते हो तो यह बात को आप लोग सुधार लीजिए, सबसे बड़ा अपराध है। मैंने जो बताया आपको कि सूर्य जो है, सूर्य मंगल बुध बृहस्पति शुक्र राहु केतु ये सब जो हैं वो उन उन रत्नन के देवताएं माने गए हैं। बाकी आप लोग भी गोसाई जी और इनको उन रत्नन से कोई संबंध नहीं। एक बात यहाँ जंक्चर पे मैं आपको बताना चाहूँ कि ये सब 9 रत्न हैं और बाकी के जितने भी सारे हैं वो सारे उपरत्न हैं, वो 9 रत्न नहीं हैं। लेकिन उनमें से कुछ रत्न ऐसे भी हैं जो भूमि पे अवेलेबल नहीं है। ये जितने भी मैंने आपको 9 रत्न बताए, ये भी मूंगा माणिक्य पन्ना हीरा मोती वगैरह गोमेद लहसुनिया वगैरह जितने भी आपको ये सब बताए, ये सब भूमि पे अवेलेबल है, भूमि पे उपलब्ध है। लेकिन कुछ रत्न ऐसे भी हैं जो भूमि पे अवेलेबल नहीं है। वामेसु एक रत्न है चिंतामणि और एक रत्न है कौस्तुभ मणि और एक रत्न है रुद्रमणि और एक रत्न है स्यमंतक मणि। भागवत में आपने स्यमंतक मणि की कथा आगे सुनी होगी। तो ये 4 मणि ऐसी हैं कि जो
भूमि पे अवेलेबल नहीं है। क्यों अवेलेबल नहीं है? कहें कि चिंतामणि को ब्रह्मा धारण करे, ब्रह्मा ब्रह्मा जा को धारण करते हो वो चिंतामणि है, नारायण जा को धारण करे है वो कौस्तुभ मणि है, और शंकर जा को धारण करे हैं वो रुद्रमणि है, और इंद्र जा को धारण करे हैं वो स्यमंतक मणि है, और बाकी की पाताल लोग भी मणियन की आभा से एकदम प्रकाशित है। आप लोग को खबर है कि नहीं, ये बात मुझको नहीं मालूम है, लेकिन पाताल लोक में जितनी भी मणि विराजे है वहां पे वासुकी नाग को अधिकार है, वो अपने को अवेलेबल ही नहीं है। तो ये कुल मिला के नौ रत्न और शेष उपरत्न, उनमें से जो भूमि पे अवेलेबल है और जो भूमि पे उपलब्ध नहीं है जो मणियाँ, वो मैंने आपको बताई, चिंतामणि, कौस्तुभ मणि, रुद्रमणि और स्यमंतक मणि। वहां में चिंतामणि के बारे में ऐसे कहा जाए कि चिंतामणि से जो भी अपन मांगे तुरंत वो मणि अपने को, वो चिंतामणि की कथा ऐसी आ रहा है, मैंने जाको भी तुमने इच्छा, जा चीज की भी तुमने इच्छा करी तुमको ये मिल जाए, चिंतामणि तुमको तुरंत दे। अर्थ में यहाँ गोसाई जी को चिंतामणि कहा जा रहा है। ख्याल में आया कि माँ गोसाई जी कैसे हैं? चिंतामणि, भक्तन के लिए चिंतामणि, मैंने भक्त जो जो भी अपेक्षा गोसाई जी से कर रहे हैं गोसाई जी उनको तुरंत वो हाजिर कर दे रहे हैं। भक्तन के लिए आप चिंतामणि हो, और भक्त क्या बात की डिमांड कर रहे हैं? भक्त जो है वो अलौकिक जो है, जो रघुनाथ जी ने, देवकी नंदी जी ने अपने को बताया कि जो भी अलौकिक मनोरथ हैं वो अलौकिक मनोरथ की डिमांड भक्तन को रह रहे हैं गोसाई जी के पास। और जाको स्पष्ट प्रमाण जो है आप लोग वार्ता में भी आप देख सको हो, अपन या नाम की यदि वार्ता से संगति करें तो वार्ता में ये बात आ रहा है कि गोसाई जी के जो सेवक थे कृष्ण भक्त जो थे, वो कृष्ण भक्त और श्रीनाथ जी आपस में बातें करते थे। तो एक बार कृष्ण भक्त ने श्री गोसाई जी से ये बात की विनती करी कि जो है मुको श्रीनाथ जी की सारी समस्त रासलीला के अलौकिक भक्तन के दर्शन आप कराओ। तो गोसाई जी ने उनको वह तरह के दर्शन करवाए अलौकिक रासलीला के, और देख के वो आनंद मगन हो गए। तो भक्तन को वह रासलीला को दर्शन करवाना ये चिंतामणि को काम है, साधारण भक्तन को ऐसा दर्शन नहीं होगा। भक्त में भी वह प्रकार की लायकत, वह प्रकार की क्वालिटी भक्त में भी होनी चाहिए। खैर गोसाई जी में तो है ही है, लेकिन भक्त में वह प्रकार की क्वालिटी होनी चाहिए, और वह प्रकार की क्वालिटी नहीं है अपने में तो अपने को वो फल नहीं मिला। लेकिन गोसाई जी की कृपा से जीव में या प्रकार को अधिकार डेवलप हो सके है यदि जीव वह प्रकार से आचरण करे तो। यदि वह प्रकार को आचरण वह को नहीं है तो गोसाई जी अपना चिंतामणित्व प्रकट नहीं करें। वो गोसाई जी की कृपा के ऊपर है, सारो दारो मदार जो है ना गोसाई जी की कृपा के ऊपर है। गोसाई जी यदि कृपा करें तो सब कुछ हो जाएगा, गोसाई जी कृपा नहीं कर रहे तो नहीं हो रही है। तो ये तो मैंने आपको ये चिंतामणि को जो व्यू है रघुनाथ जी भक्त चिंतामणि जब कहना चाह रहे हैं तो क्या समझाना चाह रहे हैं ये आपको मैंने बताया आज के नाम में। आज जहाँ तक ये या कि भागवत संगति की बात है तो भागवत की संगति में आप ये बात देख सको हो वैष्णव के भक्त चिंतामणि 35वां नाम है। आप गोसाई जी के 108 नामन की बात करो तो 35th नेम है ये, और या की संगति अपन जो है भागवत को 41वां अध्याय
41वां अध्याय मतलब श्री कृष्ण को मथुरा में प्रवेश। ये जो अध्याय है वो भागवत के अनुसार 41st अध्याय है, 41वां अध्याय है, और सुबोधनी जी के अनुसार ये 38th अध्याय है, 38वां अध्याय है। अब यह अध्याय को अपन भक्ति चिंतामणि नाम को कैसे कोरिलेट कर रहे हैं ये देखने की बात है, वो अपने को देखनी है। अब आप देखो गोसाई जी क्या आज्ञा कर रहे, अरे ये भागवतकार क्या आज्ञा कर रहे हैं। अब आप देखो कि या के पहले वाले अध्याय में अक्रूर जी ने ठाकुर जी की स्तुति करी है, जाको अपन ने कृष्ण वर्ष में समुद्भव नाम से समझो। तो अब ये बात अपने को ध्यान रखनी है कि ये वैराग्य निरूपक अध्याय है, या मैं ठाकुर जी के वैराग्य धर्म का निरूपण आ रहा है। अब कैसे वैराग्य धर्म प्रकट हो रहा है वो अपने को देखना है। तो सीधी सी एक बात समझो कि अक्रूर जी जब ठाकुर जी की स्तुति करके ठाकुर जी को प्रसन्न करके ठाकुर जी को ये विनती कर रहे हैं कि आप मेरे घर पधारो, और अक्रूर जी को ठाकुर जी ना पार दे रहे, नहीं मैं नहीं आऊ। तो अक्रूर जी के घर नहीं पधार के जा प्रकार की उदासीनता प्रभु ने दिखलाई है, वो भगवान के वैराग्य गुण को बता रहा है। तो ठाकुर जी विरक्त है, सबसे पहली बात तो ये बात है। सीधी बात आई आपको समझ में, अध्याय से रिलेटेड बता रहा हूं आपको, ठाकुर जी ने ना पाड़ दी। दूसरी बात जो मेरी टीका है, मैं मेरी तरफ से आपको बताना चाह रहा हूं कि कोई के पास बहुत सारी चीज है, बहुत सारी वस्तु है, लेकिन वाको मन वामे नहीं है, वाको मन काय में है, कोई को देने में, तो वहां में वो आसक्त भय और क्या विरक्त भय। सोचो प्रभु के पास क्या नहीं है, प्रभु के पास सब कुछ है, लेकिन प्रभु के प्रभु से जो भी कोई मांग रहे है प्रभु आपको तुरंत वो चीज हाजिर दे दे रहे हैं। तो जब प्रभु जब दे दे रहे हैं तो प्रभु को वह वस्तु में आसक्ति नहीं है, प्रभु को भक्त में आसक्ति है, या लिए भी याको या में वैराग्य गुण आ रहा है, प्रभु विरक्त है। अपन कोई भी चीज कब नहीं दे, मैं जैसे आपकी तिजोरी में कुछ सोना रुपया पैसा रखे हो दो, वो आपसे कोई मांगे तो दोगे आप, फिर अपनी तिजोरी खोल और सारे पैसा लाख दो लाख पांच दस लाख मुको दे दे, नहीं दे, दे। नहीं दोगे, क्यों? आसक्ति है वहां में, आसक्ति होने के कारण आप वो पैसा रुपया आपको नहीं दे सकोगे जो मांग रहे हो आपको। और यदि आप दे दे रहे हो तो आप ये रखते हो। गुसाई जी के पास, गुसाई जी को सर्वस्व क्या है, प्रभु संबंध, अलौकिक भाव, अलौकिक मनोर, वो गुसाई जी को सर्वस्व है। और वो आप यदि कोई को दे रहे हो तो आप विरक्त हो। ऐसे ही ठाकुर जी के पास जो भी चीज है वो यदि ठाकुर जी कोई को दे रहे हैं तो ठाकुर जी भी भक्त चिंतामणि भय के नहीं, ये भक्त चिंतामणि गोसाई जी को नाम नहीं है, ये ठाकुर जी को नाम है, जो अपने को यह अध्याय की संगति से मिल रहा है। आप देखो ये अध्याय में ठाकुर जी को चिंतामणित्व रूप प्रकट हो रहा है, जो गुसाई ठाकुर जी ने दर्जी को और सुदामा मालिक को दिए। आप यह अध्याय के अंत में पढ़ोगे तो आपको एक अच्छा मालूम पड़ेगी
मैं आपको थोड़ी सी एक स्टोरी लाइन बता रहा हूँ या अध्याय की, आपको मजा आएगी। जा प्रकार ठाकुर जी ने जल में अपने दिव्य रूप के दर्शन कराए असुर जी को और वासु छुपा लियो वापस। फिर असुर जी ने देखे होते और ठाकुर जी को वो स्वरूप अंतर ध्यान हो गया और वाके बाद ठाकुर जी ने असुर जी से ये बात पूछी कि चाचा जी आपने पृथ्वी आकाश या जल में कोई अद्भुत वस्तु देखी है? ऐसा ठाकुर जी पूछ रहे हैं अश्रु जी से। अश्रु जी ने कही कि यार पृथ्वी पे आकाश पे और जल में जगत में जितने भी अद्भुत पदार्थ हैं ना वो सब आप में है, मेरे लिए तो सब कुछ आप ही। अब देखो महाप्रभु जी ने यहां से शास्त्रार्थ प्रकरण निबंध की पंक्ति लिखी है कि नमो भगवते तस्मै कृष्णाया अद्भुत कर्मणे रूप नाम विभेदेन जगत क्रीडति योयता। अद्भुत कर्माओं आप यहाँ सुबह पंक्ति को रिलेट करो। असुर जी भी यही बात ठाकुर जी से कह रहे हैं, कहें कि जब मैं आपको ही देख रहा हूं तब ऐसी कौन सी अद्भुत वस्तु रह गई है जो मैंने नहीं देखी हो? आपको देख लियो सारी अद्भुतता आ गई वहां, आपके जैसा कोई नहीं। जितनी भी अद्भुत वस्तुएं हों दुनिया में, चाहे पृथ्वी में हों, जल में हों, आकाश में हों, सबके सब मैं आप में देख रहा हूं वगैरह वगैरह। इन श्लोकों से स्तुति करके आप ये 10वें श्लोक में ठाकुर जी देखो ये बात असुर जी से कह रहे हैं कि चाचा जी आप रथ लेके पहले मथुरापुरी में प्रवेश करो और अपने घर जाओ, हम लोग पहले यहाँ उतर के फिर नगर देखने के लिए आएंगे। मथुरा के पहले, मथुरा घुसवे के उतरवे के पहले असुर जी को इंस्ट्रक्शन ठाकुर जी ने दिए कि आप यहाँ से चले जाओ और हम लोग बाद में आएंगे, मने कंस से मिलने बाद में आएंगे। जब ऐसे ठाकुर जी ने कही तो अक्रूर जी क्या कह रहे हैं ठाकुर जी को कि आप दोनों के बिना मैं मथुरा नहीं जा सकूं। क्यों नहीं जा सकूं? आप मुझको मत छोड़ो, आओ चलो, आप जो है हमारो घर पहले सनात करो, ऐसे मत करो। आपने यहीं से हमको तरका दिए कि जाओ करके, यूँ ऐसे मत करो, आप पहले हमारे घर पधारो, हमारे घर को सनात करो, आपके चरण को मैं धोऊंगा, आपके वह गंगा जल को मैं धारण करूंगा, आपके चरण से जो निकलेगा जल वाको मैं धारण करूंगा, जाको गान जो है बलि क्यों करे है। मतलब अक्षु जी देखो सारो रहस्य जान रहे हैं, ठाकुर जी की महिमा को ख्यापन कर रहे हैं, ठाकुर जी की सारी बात को पहचान रहे हैं। आप जो है एक बात समझो, मैं आपको नमस्कार कर रहा हूँ वगैरह वगैरह, ये सब 16वें श्लोक तक देखो ये बात आ रही है। आप लोग, मैं हर श्लोक तो आपके साथ अभी पढ़ नहीं पाऊंगा, लेकिन आपको खाली हिंट बता रहे हैं कि ठाकुर जी और अफरूज जी के बीच में क्या कॉन्वर्सेशन भयो, क्या वार्तालाप भयो। ये बात सुन के ठाकुर जी देखो अफरूज जी को ये जवाब दे रहे हैं, चाचा जी ऐसा है कि मैं दाऊ भैया के साथ आपके घर आऊंगे, लेकिन पहले जा काम के लिए मैं मथुरा आया हूं, वो काम को तो पूरा कर लो, ये सब बात तो होती रहेगी बाद में, लेकिन मैं जा काम के लिए आया हूं वो मुको कर लेने दो। अब ठाकुर जी ने जब ये बात असुर जी से कही, भागवत में स्पष्ट आ रहे हैं एवं उक्तो भगवता सो अक्रूरो विमना एवा, अनमने हो गए, खिन्न हो गए, दुखी हो गए, ना पढ़ दी, नहीं आऊंगा करके। उन्होंने कही कोई बात नहीं, अक्रूर जी वहां से चले गए और कंस को समाचार दे दी कि कृष्ण और बलराम जो है वो मथुरा पधार चुके हैं, वो कोई भी क्षण आपसे मिलने के लिए पधारेंगे। ये बात अक्रूर जी ने जाके कह दी और वहां से ठाकुर जी जो है मथुरापुरी को देखने के लिए निकल रहे हैं।
है ना। अब मथुरापुरी को जब देखने के लिए ठाकुर जी निकल रहे हैं तो 23 श्लोक तक, मतलब 18 से लेकर जो 23 श्लोक हैं, उन श्लोकन में मथुरापुरी की शोभा का वर्णन है कि कैसे मथुरापुरी सजी भई होती, और वाक्य बाद जो है वो 24वें श्लोक से लेकर के जो है 31वें श्लोक तक, 24 to 31, सारे मथुरापुर के जो रहने वाले निवासी होते और सारी जो गोपांगनाएं होती उनको वर्णन हतो कि उनकी हालत क्या भाई जब ठाकुर जी पधारे थे। बहुत सुंदर वर्णन आवे है, कोई ने भूल से कुंडल जो है वो उल्टे पहन लिए, कोई ने एक पाव में ही पायल पहनी, कोई ने खाली कान के ही पहने, नाक को पहनना भूल गई, ऐसे वर्णन आवे। मतलब कोई अपने बच्चा को दूध पिला रही थी तो दूध पिलाना छोड़ के ऐसे ही वो चल पड़ी उठ के, ठाकुर जी पधार रहे थे मथुरा में दर्शन, मने मथुरा नगरी की शोभा देखने के लिए ठाकुर जी जब पधार रहे थे तो ऐसे ही बच्चा को छोड़ के ठाकुर जी के दर्शन के लिए चल पड़ी, और सब जो सो रही थी वो कोलाहल सुन के उठ खड़ी थी। ऐसे बहुत सारा वर्णन आवे, आप लोग पढ़ोगे तो बहुत मजा आएगी, पढ़ो आपको विजुअलाइज करियो, सोचियो क्या भय होगा क्या नहीं भय होगा कि जब ठाकुर जी पधारे तो क्या वो माहौल रहे होगा, क्या वो दृश्य रहे होगा। और वाक्य बाद सारे ब्रजवासी आपस में यह बात को डिस्कस करने लगे कि धन्य धन्य, अरे अपन ने ऐसी कौन सी तपस्या करी है कि जा तपस्या के कारण अपन को ऐसे ठाकुर जी के दर्शन देखने मिल रहे हैं, अपन के बहुत बड़े भाग्य हैं, अपने भाग्य से अपने को प्रभु मिले, ऐसे बोल रही हैं। और वह बखत जो है विष्णु, देखो ठाकुर जी विरक्त हैं, ठाकुर जी खाली सबको मुस्कान देते जा रहे हैं, ठाकुर जी कुछ बोल नहीं रहे हैं, ठाकुर जी चुपचाप अपना काम करते हुए निकल रहे हैं और ये सब प्रतिक्रियाएं सामने वाले में प्रकट हो रही है। ठाकुर जी विरक्त हैं, मस्त अपनी मस्ती से चलते जा रहे हैं। और वह बखत ठाकुर जी ने एक धोबी को देखो है, और वह धोबी को जैसे देखो और भगवान ने धोबी को जाके कही कि भाई हमको एक वस्त्र दे दो, हम भी पहनना चाहें ये वस्त्र। अब अपने को सिंपल ये बात मन में आवे कि ठाकुर जी ने धोबी जो कपड़ाएं धो रहे तो वास्तव कपड़े क्यों मांगे, वस्त्र क्यों मांग ले, क्या ठाकुर जी के पास कमी थी? कमी की बात नहीं। हाँ महाप्रभु जी ये बात को खुलासा करें कि कभी भी कोई को पता चलनी चाहिए ना कि हम आए हैं। ठाकुर जी ने अपनी महिमा को ख्यापन करने के लिए धोबी से कपड़ा मांगे, क्योंकि ठाकुर जी को अच्छी तरह से पता थी कि वो कंस को धोबी है, और कंस को अत्यंत प्रिय हितकारी सेवक है और वो कपड़ा नहीं देगा। ठाकुर जी से जैसे ही वाने कपड़ा मांगे, ठाकुर जी ने ऐसे ही धोबी से जब कपड़ा मांगे, धोबी ने कहे कि तुम तो जंगलन में रहने वाले हो गंवार लोग, तुम ये कपड़ा को कभी देखे भी हैं? ये मैं तुमको नहीं दूंगा। तो ठाकुर जी ने एक जोर से वहां मारा है और वहां सर धड़सू सर अलग हो गया, और ये सब देख करके जो है सारे के सारे वहां से भग गए, और ठाकुर जी ने वो वस्त्र को पहन लिया है और ठाकुर जी आगे पधारे। वाक्य बाद मतलब ये ठाकुर जी ने अपनी महिमा बताई कि अरे दीवानो मुझे पहचानो मैं हूं कौन मुझे पहचानो मैं आगे हूं सारे ब्रजवासियों की रक्षा करने के लिए। अब देखो ठाकुर जी इनडायरेक्टली सारे मथुरा निवासियों के सामने अपना चिंता मणित्व रूप प्रकट कर रहे हैं कि देखो मैं आ गया हूं, अब तुम लोगों ने जो जो भी सोचे है ना वाह वाह बात की पूर्ति हो जाएगी, कहेंगे मैं आ गया हूं। पता तो चलनी चाहिए कि नहीं है, कि नहीं भक्त चिंतामणि नाम जाने आपको लग रहा है कि नहीं, सोचो। वाक्य बात जो है
भगवान कृष्ण और बलराम जब आगे बढ़ रहे, ये मैं बात कर रहा हूँ 40वें श्लोक की, जब आगे बढ़े तो वहां जो है एक दर्जी मिले, और दर्जी ने ठाकुर जी को इतना सुंदर संवार दिए, या बखत की और ठाकुर जी को इतना सुंदर बना दिए कि ठाकुर जी की शोभा देखते ही बनती थी। अब ठाकुर जी ने दर्जी के ऊपर कृपा करके वाकु अपनो भक्त चिंता मणित्व रूप को प्रतिपादन कियो। देखो वाकु, छह चीजें दे दी महाप्रभु जी, वहां बता रहे हैं, आप वो श्लोक पढ़ोगे ना, बहुत सुंदर श्लोक है वो, अंडरलाइन किए करने वालों। तस्य प्रसन्नो भगवान प्रादात सारूप्यम आत्मनः श्रियंच परमालोके बल ऐश्वर्य स्मृतिन्द्रियम। ठाकुर जी ने छह चीज दी, कौन कौन सी चीज, छह चीज लिखो। एक तो अपना सारूप्य दियो, सारूप्य देखो चार प्रकार की मुक्ति हो गए, चार प्रकार की मुक्ति, सालोक्य, शास्त्री, सामिप्य और सारूप्य। मतलब सालोक्य मतलब प्रभु में, प्रभु को जैसा लोक है ऐसा लोक अपने को मिल जाए तो वो सालोक्य मुक्ति है। शास्त्री मने प्रभु के, प्रभु के सालोक्य का अर्थ है कि प्रभु के जगह पर रहने को मिले, वो सालोक्य मुक्ति है। दूसरी मुक्ति कौन सी है, शास्त्री मुक्ति, मतलब ठाकुर जी को जैसा ऐश्वर्य है वो ऐश्वर्य अपने को भोगने को मिले तो वो शास्त्री है। ख्याल में आयो। अब तीसरी मुक्ति कौन सी है, सामिप्य मुक्ति। सामिप्य मुक्ति मतलब कौन सी मुक्ति, एक लोक में रहने को मिले, माने अपन जहाँ शहर में रहते हैं वही शहर में वो भी आ जाए, जाको अपन प्रेम करते हैं, और एक वाके घर में ही रहने को मिले, फर्क है ना, वो सामिप्य मुक्ति, माने प्रभु के पास ही रहने को मिल गयो। एक गांव में रहना नहीं है, एक गांव से भी ज्यादा एक घर में, वो सामिप्य मुक्ति को उदाहरण है। चार प्रकार की मुक्ति बताइए, और मैं चौथी मुक्ति है सारूप्य मुक्ति, माने प्रभु के जैसा रूप अपने को मिल जाना। डिफ्रेंशिएट अपन नहीं कर पावे, जैसे प्रभु को रूप है सुंदर ऐसा अपनों भी हो जाना, सारूप्य मुक्ति कहलाता। वो रूप वह प्रकार को दान ठाकुर जी ने दर्जी को दिए, सारूप्य पहलो, पहली चीज ख्याल आया आपको। वाके बाद अटूट लक्ष्मी दी, दूसरो अटूट लक्ष्मी जो कभी खत्म नहीं हो ऐसी लक्ष्मी, बल दी, तीसरी बात बल दी, चौथो ऐश्वर्य दिए, पांचवो स्मृति दी, और छठो इंद्रियन की सामर्थ्य दी। वही छह बात आप 42वां श्लोक देखोगे ना ठाकुर या अध्याय को, तो वहां में आपको स्पष्ट रूप से चिंतामणि के चिन्ह मिलेंगे आपको, स्पष्ट रूप से आपको पता चल जाए कि हाँ चिंतामणि रूप प्रकट किया ठाकुर जी ने। इतना तो सोचो नहीं होता वाने, दर्जी ने बिचारे ने सोचा तो क्या ये मिल जाएगा मुझे, लेकिन प्रार्थना की अपेक्षा ही नहीं है। जैसे अपन ने देवकीनंदन जी की टीका में पढ़ो कि चिंतामणि काय को नाम है, कि भक्त को जो अपेक्षित है वो देने वाकू प्रार्थना नहीं करनी पड़े, वाकू जितनो आने सोचो वाकू अधिक वाकू मिल जाए, वो चिंतामणि को नेचर है। तो यहाँ वही बात तो प्रकट हो रही है ठाकुर जी के कथा में। इतनो बिचारे ने सोचो थोड़ी आता दर्जी ने कि मुकु ठाकुर जी इतनो सब कुछ दे देंगे, वो तो सोच रहे तो कुछ ना कुछ आशीर्वाद दे के जाएंगे, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, वहां तो कहीं अधिक ठाकुर जी ने वाकू दियो है। ठाकुर जी ने अपना चिंता मणित्व रूप प्रकट किया, ये अगर बात जीव पहचान ले ना प्रभु के स्वरूप को, तो बस वाको उद्धार है। ख्याल आया ना, तो सारूप्य, अटूट लक्ष्मी, बल, ऐश्वर्य, स्मृति और इंद्रियों की सामर्थ्य, ये छह चीज दिखी अवा में, या कि सुबोधिनी जी में। महाप्रभु जी इतनी सुंदर बात बता में वैष्णव के बल सु देह धर्म बतायो,
बलसु देह धर्म बतायो, ऐश्वर्य सु आज्ञा शक्ति बताई, माने वाणी को धर्म है, और स्मृति सु मनोधर्म बताया। देह वाणी और मन के धर्म को दान ठाकुर जी ने किया है। जीव को क्या चाहिए? जीव को यही तो चाहिए। जीव क्या मांगना जाने? जीव तो मांगने नहीं जाने, लेकिन पात्र की पात्रता यदि अपन देखें, पात्र की पात्रता को विचार दाता करे, ग्रहिता नहीं करे। पात्र में कैसी पात्रता है वो पात्र को नहीं खबर हो, दाता को खबर हो। तो ठाकुर जी ने वा दर्जी को देखो देह धर्म को भी दान कियो, वाणी के धर्म को दान कियो और मनोधर्म को दान कियो, क्योंकि अपनी वाणी, अपनो मन और अपनी देह प्रभु को कभी विकृति नहीं रहनी चाहिए। यही तो दान चाहिए ना। जैसे अपने यहाँ कुमन दास जी के पद में आवे कि गिरधर ही गुणगान मेरे तो, गिरधर ही गुणगान, यह मूरत खेलत में नैनन में, यही हृदय में जान, चरण रेणु चाहत मन मेरो, यही दीजिए दान। मतलब ये अपने यहाँ बहुत बड़ी बात है, यही चिंतामणि रूप प्रकट कर रही है ठाकुर जी, ख्याल आयो ना। और वाकई बात देखना हो, ये दर्जी की बात हो गई, और वाकई बात ठाकुर जी वहां से ठाकुर जी भगवान जो है सुदामा माली के घर पधारे हैं, जो 43rd श्लोक में है, 43rd श्लोक में आप देखियो। इन सब की सुबोधि जी पढ़ोगे, ये सब मेरे कोई गांठ मनोज बाबा के गांठ की बात नहीं है, ये तो सुबोधि जी में लिखी भाई, मैं आपको खाली यहाँ पे वास्तु जोड़ के बता रहा हूँ, ये कोई मेरी मौलिक धारणा नहीं है। सुदामा माली को भी ठाकुर जी ने वरदान दिया है, मैंने चिंतामणि प्रदान करी है। महाप्रभु जी बताओ, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, दो प्रकार के वरदान हो, एक बाह्य वरदान हो और एक आंतर वरदान हो। बाह्य वरदान और आंतर वरदान। अब बाह्य वरदान सुदामा माली ने ठाकुर जी से मांगे हो, और आंतर वरदान ठाकुर जी ने वकु दियो है प्रसन्न होकर के, वो आने मांगो नहीं तो, लेकिन ठाकुर जी ने चला के वकु कही के ले ले। सुदामा माली ने ठाकुर जी से क्या मांगे हो? कि अखिल आत्मा भगवान में मेरी अविचल भक्ति रहे। आप देखो श्लोक नंबर 51 में ये बात स्पष्ट रूप से बताई है, आप लोग पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगी कि जो अखिल आत्मा है, मैंने सारी जगह जहां वो विराज रहे हैं, वह भगवान में मेरी अविचल भक्ति रहनी चाहिए, ऐसा आप मुझको वरदान दो। दूसरी बात जो आने मांगी सुदामा माली ने, वो ये मांगी कि भगवत भक्तन में मेरे सौहार्द बना रहे, मुझको कोई तो जलन नहीं हो, आपके भगवत भक्तन में मेरा सौहार्द बना रहे, वैमनस्य नहीं आ रहा। तीसरी, सर्व प्राणियों में दया मुख। तीन बात सुदामा माली ने ठाकुर जी से मांगी, और ये तीन बात के बदले ठाकुर जी ने चार बात वकू दी अपने मन से। वो चार बात कौन सी दी? शारीरिक शक्ति दी, दीर्घ आयुष्य दियो, कीर्ति दी और सौंदर्य दिए। ये चार बातें दी, शारीरिक शक्ति, दीर्घ आयुष्य, कीर्ति और सौंदर्य। ये जो चार बातें ठाकुर जी ने दी, अब मेरा दिमाग कहीं और ही दौड़ता रहे ना हमेशा, मुको हमें फितूर सूझिए, मुको ऐसी सब फितूरें सूझती रहना, मेरा दिमाग अलग ही चले। ये ठाकुर जी ने जो सात बातें दी ना, मुको ऐसा लगे कि ठाकुर जी ने आपको चट धर्म को दान करना, मुको ऐसा लगे।
कैसे? मेरी बात बता रहा हूँ, ये टीकाकार नहीं कह रहे हैं, यानी यदि आपको गलत लगे तो वो इल्जाम मेरे माथे, महाप्रभु जी ऐसा नहीं कहना चाह रहे, ये तो मैं मेरी टीका कर रहे हैं, यानी आपको बता रहा हूँ, आपको गलत लगे तो सही और सही लगे तो अच्छी बात है। वहां में जो अखिल आत्मा भगवान में जो मेरी अविचल भक्ति रहे, ये जो ठाकुर जी ने इसके पास इनने मांगियो, वासु देखो ऐश्वर्य ध्वनित हो रहा है। अब एक एक बात को मेरे पास समझाने के लिए समय नहीं है, खाली मैं आप खुद विचार करो होमवर्क के तौर पे, तो आपको मजा आएगी सोचने में। अखिल आत्मा भगवान में मेरी अविचल भक्ति जो रहे, व्यासु ठाकुर जी ने ऐश्वर्य को दान किया है। सेकंड, भगवत भक्तन में जो सौहार्द मेरो बनो रहे, ये जो मांगो है, व्यासु वैराग्य को दान किया। तीसरो, सर्व प्राणियों में जो दया है, वासु ठाकुर जी ने उनको ज्ञान दिए। शारीरिक शक्ति और दीर्घ आयुष्य, ये जो ठाकुर जी ने चिंतामणि के रूप में सुदामा माली को जो दियो है, वकु वीर्य को दान कियो है। कीर्ति के रूप में ठाकुर जी ने यश को दान कियो है, और सौंदर्य के रूप में ठाकुर जी ने स्त्री को दान किया है। सब धर्म आगे के नहीं, आपको लग रहे हैं कि नहीं, ये सब धर्म के ठाकुर जी यदि सब धर्म वाले हैं तो ठाकुर जी ने सब धर्म को दान किया है। तीन ठाकुर जी तू मांगे और चार ठाकुर जी ने दी। वामे शारीरिक शक्ति और दीर्घ आयुष्य को मैं चार चीज जो मांगी थी वाकू में एक में क्लब कर रहा हूँ। शारीरिक शक्ति और दीर्घ आयुष्य जो है वाकू एक क्लब करके वीर में बता रहा हूँ मैं, बाकी तो आपको समझ में आ ही गए होंगे। तो ऐसे छठ धर्मों को दान ठाकुर जी ने इनको सुदामा माली को किए। तो या अध्याय में अपने को स्पष्ट रूप से भक्त चिंतामणित्व रूप प्रकट अपने को दिखे है। क्या मालूम रघुनाथ जी ने क्या सोच के ये नाम बनाया, लेकिन या अध्याय तो या नाम की संगति अपने को 100% मिल रही है, 100%। या मैं चिंतामणित्व रूप ही प्रकट कर रहे हैं ठाकुर जी। अब या के बाद को जो नाम है वैष्णव, भक्ति चिंतामणि के बाद आते हुए जो नाम है भक्ति कल्पत द्रुमन अवंगुरा, वाकू अपन अगली क्लास में देखेंगे। और या क्लास में या नाम को अपन भागवत के अगले अध्याय के साथ आगे संगति विचारेंगे। आज ये नाम यहाँ अपन ने पूरा कर लिया है। अब कोई को नहीं समझ में आया हो कोई बात तो पूछ सके है, नहीं तो अपन एक आश्रय के पशु आज के क्लास को समापन करेंगे। कोई कुछ कुछ पूछना हो तो पूछ ले भले। थैंक यू विषय, यहाँ को मैं आगे नहीं चलाना चाहूंगा। कुछ पूछना हो एक पद में आपके सामने सुनाना चाह रहे हूँ। वैसे ये पद आप लोगों की इंदौर वाली पुस्तक में कहाँ होगा मुझको नहीं मालूम है, लेकिन सांगली सु ये 5 पुस्तकों को एक सेट अभी प्रकाशित भयो है, अष्ट सखा अमृत करके। अगर आपको आपके स्क्रीन पे दिख रहे हो है अष्ट सखा अमृत करके 5 खंड में प्रकाशित भयो, शिल्पा बेन मेहता ने प्रकाशित करी है पुस्तक। और
मुकु पुस्तक मुकु वास्तव में बहुत पसंद आई है पुस्तक। कहें कि हमें उन लोगों ने नए नए कीर्तन भी हमें दिए हैं और कठिन शब्दन के अर्थ भी समझाए हैं और सेवा को क्रम भी समझाया है। तो एक बहुत ही सराहनीय प्रयास है शिल्पा बेन को, तो अपन को सबन को उनको सपोर्ट करना चाहिए। और सबसे बड़ी खासियत यह पुस्तक की ऐसी है कि ये आपको लेके आप कहीं भी जाना चाहो तो जा सको हो, हैंडी है एकदम। तो वैसे बहुत जल्दी आपको प्रमोशन में करने वाला हूँ यह पुस्तक को, उनकी विनती भी आई है कि आप कर दो आपको प्रमोशन, उनकी हाँ कर दूंगा। वाह पद वाह में से एक पद मैं आपको यहाँ में समझा रहा हूँ, शिवरंजनी राग में है और राग है शिवरंजनी और पद है मंद्रे सुश्री वल्लभ कहिरे। जो करत कामना जिय में तो तत्क्षण तू लही रही। देखो भक्ति चिंता मणि रूप महाप्रभु जी को यहाँ बताया जा रहा है। रसिक प्रीतम की छाप है हरिराय जी को पद है, हरिराय जी कह रहे हैं कि हे मन तू वल्लभ वल्लभ बोल। क्यों बोल? तो कहने के जो करत कामना जीव में, तो जो भी कामना अपने जीव में कर रहे हो तत्क्षण तू लही रहे, वाह क्षण तो को मिल जाएगी वो बात। सकल सुकृत को यह फल और कुछ नहीं रुचि कही रहे। सारे जो सुकृत हैं मतलब तेरे जितने भी पुण्य हैं सबको फल क्या है कि तुमको वल्लभ मिले, ये वाको फल है और कोई बात की कामना मत रख। रसिक प्रीतम ऐसे प्रभु को चरण चरण मित गहिरे। रसिक प्रीतम मतलब हरिदय जी के साथ है, वो रसिक को प्रीतम है, रसिकन को प्रेम करने वालों है। रसिक प्रीतम ऐसे प्रभु को उनकी चरण तू नित्य ले ले, ये बात हरिदय जी कह रहे हैं। तो प्रस्तुत है ये पद, राग है शिवरंजनी और ताल है धमाल। सुनाई दे रहा आप बंधु? अजय जी मन रे तू वल्लभ कही रे, मन रे तू वल्लभ कही जो करत कामना जिया में तो तत्क्षण तू लही तो तत्क्षण तू लही मन रे तू वल्लभ कही सकल सुकृत को ये ही फल और कछु नहीं रसिक प्रीतम ऐसे प्रभु को रसिक प्रीतम ऐसे प्रभु को चरण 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 गही। मन रे
पद राज की रंजनी में आतो और सभी विषयों को मेरे सर अजय भगवत स्मरण। अगली बार कब है वो स्मिता बहन से कांटेक्ट करो, डेट आपको बाद में मिल जाएगी। तो सब तो आगे लेना चाहूंगा। हाँ बोलो स्मिता। पूछी जो कोई आपने टाइम हो तो पूछी जो वैष्णव ने कोई ना क्वेश्चन हो तो। हाँ पूछो ना भले। हाँ 5 मिनट में समय से हमारे पास बताने। हम यूट्यूब बंद कर दो चीजें। हाँ हाँ।